आज की वीडियो में हम रिपेयर करने जा रहे हैं एक SMF बैटरी को, जो कि बाइक की बैटरी है। इसको हम सूखी बैटरी भी बोल देते हैं, काफ़ी लोग इसको जेल बैटरी भी बोल देते हैं। सबसे पहले हम इसका जो कवर है वो एक आरी की मदद से काट कर अलग कर लेते हैं। इसके बाद हम इसकी रिपेयर करेंगे और साथ साथ में देखेंगे कि इसके अंदर क्या होता है। इसको SMF बैटरी इसलिए बोला जाता है शील्ड मेंटेनेंस फ्री, क्योंकि इसकी जो मेंटेनेंस बिल्कुल भी नहीं रहती। इसको सूखी बैटरी भी बोलते हैं। जिस तरह से हमारे घर में इन्वर्टर के ऊपर बैटरी है, उसके अंदर हमें मेंटेनेंस उसका करना पड़ता है। उसके अंदर पानी बार बार समय समय के ऊपर देखना पड़ता है। अगर कम हो तो उसके अंदर हम पानी डालते हैं, लेकिन इसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं रहता। इसीलिए इसको शील्ड मेंटेनेंस बैटरी बोलते हैं, शील्ड मेंटेनेंस फ्री बैटरी। आप देख सकते हो कि इस बैटरी के अंदर दूसरी बैटरी की तरह ही 6 सेल है। 2-2 वोल्ट का एक सेल है। अगर हम इसके वोल्टेज चेक करेंगे तो हमको हर एक सेल में 2 वोल्ट ही मिलेंगे। और जो इसके अंदर प्लेट्स हैं, एक सेल के अंदर नेगेटिव और पॉजिटिव प्लेट्स आपस में शॉर्ट ना हो, इसलिए इसके बीच एक ख़ास किस्म का सेपरेटर लगाया जाता है, एक ख़ास किस्म की फाइबर का सेपरेटर। और इस सेपरेटर को गीला किया जाता है एसिड से, ताकि इसके अंदर करंट पैदा हो सके। क्योंकि आपको पता है कि जब तक किसी भी बैटरी में हम एसिड नहीं डालते तब तक वो करंट नहीं निकालेगी। तो इसीलिए इसको सूखी बैटरी बोलते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो सेपरेटर है वो ख़ास किस्म की फाइबर का सेपरेटर है। जो इसके अंदर पार्टीशन के लिए कंटेनर के अंदर ये दीवार बनाई है, हम इन सभी को तोड़ देते हैं। ये हमें किसी भी काम की नहीं। इस तरह से हम इसको साफ़ कर देते हैं, क्योंकि हमने इसका जो कंटेनर ही अपने काम में लेना है। और इसके अंदर हम लगाएंगे जी 3.7 वोल्ट वाले लिथियम बैटरी के सेल, क्योंकि अब हमारी जो बैटरी है ये लेड एसिड की जगह लिथियम बैटरी बन जाएगी। तो इसमें मैं 12 टोटल सेल लगाऊंगा। 4 सेल का एक ग्रुप, 4 सेल का एक और 4 सेल का एक ग्रुप। इस तरह से 3 ग्रुप मैं बना लूँगा। और ये 4 सेल हमने पैरेलल में लगा लिए हैं एक जगह। और इसके वोल्टेज मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी ये वाले जो सेल है ये पुराने सेल हैं, फिर भी जो इसकी वोल्टेज है 3.7 है। अभी ये चार्ज भी करने वाले हैं। किसी की 3.8 है और अभी किसी की 3.6 वोल्टेज है। ये अलग अलग वोल्टेज हैं। तो हम इसको तीनों को वैसे जब ये चार्ज हो जाएंगे तो सही हो जाते हैं। इस तरह से सीरीज में लगा देंगे, एक का प्लस दूसरे का माइनस। और ये लगाने से पहले हम एक मोटा पेपर लेकर, मोटी प्लास्टिक की शीट लेकर इन जो हमारे 3 ग्रुप हैं इनके बीच लगा देंगे, एक सेपरेटर की तरह। क्योंकि बाई चांस हीट होने से जहाँ और कोई कारण हो जाए, आपस में ये शॉर्ट ना हो, ये सेपरेटर लगाना ज़रूरी है। तो इस तरह से हमने तीनों के बीच सेपरेटर लगा दिया है। अब हम इसको एक फेविक्विक या सेलो टेप या टाई लॉक की मदद से एक बार फिक्स कर लेंगे। तो मैं एक बार टेम्परेरी इसके ऊपर लगा रहा हूँ फेविक्विक, ताकि सेल इधर उधर ना जाएं। उसके बाद मैं इसके ऊपर टाई लॉक लगा दूँगा। तो जो हमारी बैटरी के लिए ये सेल है वो तैयार हो चुके हैं। जहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यह वाली जो बैटरी है, इसके फुल चार्ज होने के बाद जो वोल्टेज रहेंगे वो 12.6 वोल्टेज रहेंगे, जबकि लेड एसिड बैटरी है उसके वोल्टेज 14.4 हो जाते हैं फुल चार्ज होने के बाद। तो इसके मैं अभी कनेक्शन कर रहा हूँ। मेरे पास निकल की एक पत्ती है, क्योंकि लिथियम सेल के ऊपर निकल पत्ती ही लगाई जाती है। लेकिन अगर आपके पास निकल पत्ती नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसकी जगह कॉपर की वायर भी लगा सकते हो। तकरीबन आप 19-18 नंबर की कॉपर की वायर लगा सकते हो। तो इस तरह से मैंने इसके कनेक्शन कर दिए हैं, प्लस और माइनस, प्लस और माइनस। जो हमारे वोल्टेज अभी बने हैं वो है जी 11.2 वोल्टेज, क्योंकि मैंने पहले ही बता दिया आपको कि जो
लेड एसिड बैटरी है उसके मुकाबले इसके वोल्टेज कम रहते हैं। अब इसके ऊपर हमें लगाना पड़ेगा जी एक BMS बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम, जो कि 4 सेल में आपको मिलेगा और 3 सेल में। ये है 4 सेल वाला 40 एम्पेयर और ये है 3 सेल वाला 40 एम्पेयर। क्योंकि हमने 3 सेल लगाए हैं तो हम यहाँ पर ये 3 सेल वाला BMS लगा रहे हैं। इसमें BMS के ऊपर लिखा जाता है 0 वोल्ट। तो जो 0 वोल्ट वाली वायर है, जहाँ पर हमारी बैटरी का नेगेटिव बनेगा, यह वायर हम सीधे वहाँ पर लगा देंगे। क्योंकि इसके कनेक्शन करने है तो आसान, लेकिन अगर आपको पता नहीं तो फिर मुश्किल हो जाएगा। तो जहाँ पर भी 0 वोल्ट लिखा है तो ये देखें आप, मैं इसको जो हमारी बैटरी का नेगेटिव है वहाँ पर लगा रहा हूँ। अब इसके बाद जो दूसरा कनेक्शन है उसके ऊपर लिखा है 4.2 वोल्ट। ये 4.2 वोल्ट इसलिए लिखा है क्योंकि जब ये बैटरी फुल चार्ज हो जाती है लिथियम वाली एक सेल, तो इसके वोल्टेज 4.2 हो जाएंगे। तो जो दूसरा कनेक्शन है जहाँ पर हमने पहले नेगेटिव लगाया था, उसी सेल का जो पॉजिटिव सिरा है ये 4.2 है। अब इसके बाद क्योंकि ये सेल हमने सीरीज में लगाए हैं, तो उसके बाद चाहे तो आप मीटर से नोट कर लें, मल्टीमीटर से, जहाँ पर आपको वोल्टेज ज़्यादा मिले, 7 वोल्ट मिले, तो वहाँ पर आप 8.4 वोल्टेज वाली वायर लगा सकते हो। पर जितने भी BMS के कनेक्शन हैं ये पॉजिटिव वायर के ऊपर ही लगते चले जाएंगे, यानी कि हर एक सेल आगे से आगे बढ़ता चला जाएगा और उसी तरह से आपने इसके कनेक्शन लगाते हैं जाना है। और जहाँ पर लास्ट में है जी 12.6 वोल्ट, तो जो लास्ट में हमने बैटरी का जहाँ से हमें पॉजिटिव मिलेगा, प्लस वाला जो सिरा है, वहाँ पर हम लगा देंगे जी ये वाला जो 12.6 वोल्ट वाला वायर का कनेक्शन। तो हमारा जो BMS लग चुका है। अब हमें सप्लाई यहाँ से मिलेगी, जो आप यहाँ पर प्लस और माइनस देख रहे हो, यहाँ पर वोल्टेज आप देखें 11.2 वोल्ट हमें मिल रहे हैं, जहाँ से हम 2 वायर लाल और काली अलग अलग निकाल लेंगे। काली हम रखेंगे नेगेटिव के लिए और लाल रखेंगे पॉजिटिव के लिए। और इसके बाद मैंने इसको पैकिंग लगाकर फिक्स कर दिया है। फिक्स करने के बाद हम इसको ग्लू गन की मदद से, जहाँ पर हमने एक होल किया था वायर निकालने के लिए, वहाँ पर ग्लू गन लगाएंगे। क्योंकि इसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि जो BMS के ऊपर कंपोनेंट लगे हुए हैं वो ख़राब हो सकते हैं। तो जो इसका कवर है इसके ऊपर भी हम अच्छी तरह से ग्लू कर इसका जो कवर है वो लगा देंगे, क्योंकि इसके अंदर बाई चांस पानी चला गया तो सेल भी ख़राब हो सकते हैं और सबसे पहले BMS ख़राब हो जाएगा। और ये कवर लगाने के बाद मैं इसके ऊपर टेप भी करूँगा ताकि बिल्कुल भी पानी अंदर ना जा सके। हमने जहाँ पर इसमें 4 सेल लगाए हैं एक ग्रुप में, तो इस तरह से ये दोस्तों बन जाएगी 8 AH की 12 वोल्ट 8 AH की बैटरी बनेगी। क्योंकि जो एक सेल है ये 18650 नंबर वाला, ये 2000 mAh होता है। तो इसमें अगर हमने 4 लगाए तो ये 8000 mAh हो गया, यानी कि 8 AH। तो 8 AH की ये बैटरी बनेगी। अगर हम इसकी लेड एसिड के मुकाबले बात करें तो वो मानकर चले कि 12 AH और यह वाली 8 AH काफ़ी है, इतना ही बैकअप देगी और जो ये चार्ज भी जल्दी होती है और जो इसकी लाइफ है वो भी काफ़ी ज़्यादा रहेगी। बाकी दोस्तों जो इसमें हमने BMS यूज किया है, जहाँ ये वाले सेल है, ये आप अमेज़न से मंगवा सकते हो। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो बाकी जो इसका चार्जर है वो आपको स्पेशल रखना पड़ेगा, क्योंकि इसका जो ओवर चार्ज कट है वो आपको 13.6 के ऊपर कट करवाना होगा। वैसे तो अगर आपका नॉर्मल चार्ज है, कम एम्पेयर से आप इसको चार्ज कर सकते हो, जैसे कि बाइक में, तो उसमें तो ये जो BMS लगा हुआ है वही काम इसका कर देगा ऑटो कट का।
क्योंकि वो इसकी प्रोटेक्शन के लिए ही लगाया गया है। BMS उसमें ओवरचार्ज, डीप डिस्चार्ज या ओवरलोड, ओवरहीट इस तरह की प्रोटेक्शन रहती है। तो इसीलिए हम सेल की प्रोटेक्शन के लिए, इसकी लाइफ के लिए BMS लगाते हैं। आज की वीडियो दोस्तों हमारी यहाँ पर समाप्त होती है। देखने के लिए आपका बहुत बहुत थैंक यू।